बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैर व सियाहत के आज के प्रोग्राम के अंदर जो मैं प्रोग्राम पेश करने जा रहा हूँ ये यकीनी तौर पर आपको बहुत पसंद आएगा और ये है लाइफस्टाइल ऑफ बकरवाल कि बकरवाल अपनी ज़िंदगी कैसे जीते हैं और उनके जो घर हैं वो किस तरह के होते हैं। तो आज की इस वीडियो में इसी तरह जो बकरवाल अपना एक घर तामीर करते हैं उसके बारे में ये मुकम्मल वीडियो होगी। आपका नाम क्या है? मोहम्मद आबद। आबद भाई, ये बताएं कि ये जो आपके घर हैं, ये जो डारा है, ये कितने दिनों में आप लोग तैयार कर लेते हैं? ये कोई 2-3 दिन लग जाते। अच्छा, 2-3 दिन के अंदर है तुसी तैयार कर लेने हो। फिर लेकिन ये डारा इसकी लाइफ कितनी है, इसकी उम्र कितनी है, कितने अरसे बाद दोबारा इसकी गिराई ते दोबारा तुसी इस डारे की बनाने हो? ये तकरीबन कोई साल से बाद। अच्छा, 1 साल तो बाद तुसी इसकी बनाने हो। जी। तो ये दसो कि इसने अंदर चूँकि सर्दियां ने अंदर शदीद सर्दी भी होंदी है, कोहरा भी होंदा है, तो उस सूरत विच सर्दी कितनी होंदी है इसके अंदर? सर्दी इसके अंदर बहुत कम होती है। वजह उसने क्योंकि ऊपर ये घास भी होता है और इसके ऊपर ये मोमी कागज़ होता है, वो पानी भी नहीं जान देता, कोहरा भी नहीं थले जान देता। अच्छा, ये दसो कि जिस टाइम बारिशां तेज़ होंदियां ने उस टाइम इसने अंदर पानी आंदा है? कोई नहीं आता। क्यों नहीं आंदा? ये कागज़ की वजह से। अच्छा, आप लोगों ने नीचे कागज़ डाला है, उसके ऊपर ये घास लगाया है। जी। अच्छा, एक चीज़ और बताएं कि ये जो घास है मैं देख रहा हूँ जितना भी ये लगा हुआ है, ये नाजरीन भी देख रहे हैं कि इसके जो ऊपर वाला सिरा है वो आप लोगों ने ऊपर किया हुआ है और जो मोटा सिरा है वो नीचे की तरफ किया हुआ है। इसकी क्या वजह है? ये इसलिए किया हुआ ये पानी से ही तारता है। पानी नीचे उतारता, ठीक है। जी जब बारिश होती है तो इसके ज़रिए से पानी वही सारा नीचे चला जाता है। जी जी। अगर उल्टा करेंगे तो फिर क्या होगा? फिर पानी बिछ जाएगा सारा। अच्छा, पानी फिर इस डारे के अंदर जाएगा। जी। ठीक है। तो इसके अंदर आप लोग आग भी जलाते हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं होता कि आपके डारे को आग लग जाए या इस तरह का कोई मसला हो जाए? कई बार लाग भी जाती है, पर एहतियात करनी ज़रूरी है। एहतियात करनी ज़रूरी है। अच्छा, एक डारे के अंदर कितने लोग रहते हैं? अब ये मुख्तलिफ साइज़ के डारे हैं, कोई छोटा है कोई बड़ा है? ये कोई 15-16, किसी में 4-3। मतलब जितने लोग होते हैं उतना बड़ा डारा आप लोग बनाते हैं। जी जी। और इसके अंदर आप लोगों ने पत्थर लगाया है, पत्थर की दीवारें बनाई हैं और उसके बाद फिर लकड़ी के वो गिड्ढे लगा के उसको आप लोगों ने उसका एक फ्रेम बनाया है, उसके ऊपर आप लोगों ने शापर लगाया और उसके ऊपर आप लोगों ने घास डाला है। यही है? यही बात। अच्छा, इसके ऊपर जिस तरह पंजाब के इलाकों में होता है कि वो ना लिपाई करते हैं ताकि पानी वगैरह जो है ना वो नीचे ना जाए, तो आप लोग लिपाई क्यों नहीं करते हैं मट्टी और वो तूड़ी वगैरह की या घास फूस उसके अंदर शामिल करके? ये सीख लाग जाती है, इस वजह से हम नहीं करते। अच्छा, तो आप लोगों का ये जो साल बाद डारा तब्दील करते हैं, इसकी छत तब्दील करते हैं, उसमें और क्या क्या तब्दीली होती है? मसलन घास नया डालते हैं या और भी कुछ तब्दील करते ये हैं? लकड़ी शकड़ी भी नवी डालते हैं और ये मोमी कागज़ होता है ये भी नवा, उससे बाद घास भी नवा डालते हैं। अच्छा, लकड़ी नई क्यों लगाते हैं? लकड़ी को तो कोई मसला नहीं होता या उसको भी वो भी ख़राब होती कोई है? बिच बिच हो जाती है ना, सारी तो अभी नहीं होती। क्या दीमक लग जाती है? कोई कोई हो जाती अच्छा है। जी। भाईजान, आपका नाम क्या है? कबीर सर। कबीर भाई, ये जड़ी लकड़ी है ये किस चीज़ की लकड़ी है? केड़ा दरख्त है? उक्कन। ये कोई खास दरख्त है इस वास्ते बनाने वास्ते? पक्की लकड़ी है ये पक्की लकड़ी है। अच्छा, तो दोस्तों आज के इस प्रोग्राम के अंदर हमने आपको लाइफ स्टाइल, ये जो बकर वालों की ज़िंदगी है रहने के हवाले से, उसके बारे में ये वीडियो आपको दिखा रहे हैं। और इसके अंदर आपने देखा कि इसको किस तरीके से तैयार किया जाता है और जंगल के अंदर और बिल्कुल ऐसी जगहों पर जहाँ पर सर्दी भी बहुत ज़्यादा होती है, बिल्कुल जंगल के अंदर पहाड़ों के दरमियान में ये लोग अपना बसेरा करते हैं, ये लोग रहते हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी है इसके बारे में आप लोगों ने अपने कमेंट्स में ज़रूर बताना है। और ये जो नेचुरल ब्यूटी मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, इसको देखते रहने के लिए आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक भी इसका लिंक पहुँचाएँ। वो दोस्त
جو پہاڑوں سے پیار کرتے ہیں، وہ لوگ جو وادیوں سے پیار کرتے ہیں، وہ لوگ جو قدرتی خوبصورتی سے پیار کرتے ہیں، تو ان تک یہ لنک بھیجیں تاکہ وہ بھی ہماری اس یوٹیوب فیملی کا حصہ بن سکیں۔ تو دوستو، میرے خیال میں یہ یوٹیوب پر پہلی ویڈیو ہوگی جس کے اندر اس طرح ڈارا بنانے کا مکمل طریقہ بتایا جائے گا۔ تو ابھی میں آپ کو جتنے بھی میری فوٹیج ہیں وہ اس کے اندر شامل کر رہا ہوں۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس کو آخر تک ضرور دیکھیں اور آج کی ویڈیو کے بارے میں لازمی طور پر اپنی رائے کا اظہار کریں گے۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ہاں کعوہ بنا دو۔ تھوڑا چوک کے پھر دوبارہ رکھو۔ ہاں رکھو۔ اس کی اچھا
तूने तो गया है हेलो तू हेलो कोई नहीं यार अल्लाह ने शुक्र ना जरा हम दफा कर आहो बस काल जरा ना ना बच्ची ना उसकी काट के चले जाओ निकलना बाहर बाहर निकलो कैसा है बेटा ट्रक